गुड मॉर्निंग दोस्तों ट्रैक्टर बाय एंड सेल यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों को स्वागतम। दोस्तों इस वीडियो में टोटल तीन ट्रैक्टर दोस्तों इन्फॉर्मेशन दिया हूँ। बहुत अच्छा ट्रैक्टर है दोस्तों वीडियो स्किप ना करके देखिए। वीडियो में ट्रैक्टर का मॉडल, प्राइस, लोकेशन आपको दिख जाएगा। बहुत अच्छा ट्रैक्टर है दोस्तों। आप ट्रैक्टर खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो ज़रूर देखें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू। वीडियो फुल वॉच करें।
थैंक यू दोस्तों। आशा करता हूँ आप तीनों ट्रैक्टर का इन्फॉर्मेशन देख लिया। दोस्तों वीडियो में ट्रैक्टर का जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो थोड़ा सा मेन इन्फॉर्मेशन है दोस्तों। और भी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन विजिट करें। डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दिया है ओनर का, ट्रैक्टर का ओनर का कॉन्टैक्ट नंबर दिया है। आप उस पर कॉन्टैक्ट करके और भी जानकारी ले सकते हो। और ट्रैक्टर का जो प्राइस आप वीडियो में देख रहे हो वो निगोशिएशन अवेलेबल है, आप निगोशिएशन कर सकते हो, थोड़ा कम हो जाएगा, 10-20 हज़ार कम हो जाएगा दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और भी वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, आपका फ़ायदा होगा। दूसरी बार जब ट्रैक्टर देखोगे मेरा चैनल पर विज़िट करिए, आपको लो प्राइस पर अच्छी ट्रैक्टर, अच्छी कंडीशन की ट्रैक्टर आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।